नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ जयलाल वर्मा, पूर्व नौसैनिक। इसमें काफ़ी ऊंचाई चढ़ते चढ़ते हमारी सांसें थक रही हैं। मैं इसमें कोट ब्राह्मणी डंगोली के पास में कोट ब्राह्मणी माता के मंदिर में हम जा रहे हैं। काफ़ी चढ़ाई है, सांसें फूलती जा रही हैं। ये धीरे धीरे चढ़ाई चढ़ते चढ़ते आप यहाँ के कोट ब्राह्मणी माता के दर्शन के लिए जाएंगे। मेरे बाएं और दाएं तरफ चीड़ के घने घने वृक्ष हैं जिन्हें आप देख सकते हैं जब आप डंगोली बाज़ार में उतरेंगे। बाज़ार 2-4 दुकानें हमें नज़र आई। वहाँ से आप 1.5 से 2 किलोमीटर डंगोली बाज़ार से आप चढ़ाई चढ़ते चढ़ते माता के दर्शन में जा सकते हैं। अब इस समय मेरे साथ कोट ब्राह्मणी देवी माँ के दर्शनों के लिए जा रहे हैं। सांसें काफ़ी फूलती जा रही हैं क्योंकि काफ़ी ऊंचाई में है। कहते हैं कि इसी तरह माँ का मंदिर अल्मोड़े में है, गढ़वाल में है और यहाँ उत्तराखंड में बागेश्वर ज़िले के डंगोली से 1.5 से 2 किलोमीटर दूरी पर भी है ये कोट ब्राह्मणी माता का मंदिर, जहाँ श्रद्धालु बड़े दूर दूर से आकर माँ के चरणों में नतमस्तक होते हैं। उनसे अपने भविष्य के लिए, अपने परिवार की सुख शांति के लिए, अपने प्रदेश गए जनों की रक्षा के लिए प्रार्थना करते हैं। दूर दूर से लोग आ रहे हैं कोट ब्राह्मणी के मंदिर में। मंदिर की स्वच्छता के लिए आसपास का एरिया स्वच्छ होना बहुत ज़रूरी है। आप देख सकते हैं मार्ग में काफ़ी सफाई के अभियान भी चल रहा है, बहुत अच्छी बात है। तब तक आपका घर स्वच्छ नहीं माना जाएगा जब तक आप उसको आंगन को ठीक नहीं करेंगे। ये लोग आप कोट ब्राह्मणी इतने बड़े मंदिर के सामने काफ़ी अच्छा सफाई का अभियान ये लोग कर रहे हैं। सलाम करते हैं इन्हें। ये लोगों को मैं एक एक आदमी का परिचय तो नहीं दे सकता हूँ, लेकिन जो भी हैं आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। माँ के यहाँ स्थानीय प्रशासन के लोग हैं, सम्मानित लोग हैं। जो आदमी अपनी सफाई में ध्यान देता है, सबसे मेरी नज़रों में, आप असंख्य लोगों की नज़रों में वही सबसे महान है। बहुत अच्छा, आप बहुत बढ़िया कर रहे हैं। मेरे माँ के नाम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। माँ आप लोगों को सुख शांति दे। ये मेरे दाहिनी तरफ आप देख रहे हैं माँ का प्रसाद बट रहा है, लोग आते हैं। देखिए आप यहाँ पे भी सफाई का अभियान चल रहा है, बहुत अच्छी बात है। और आप जैसे सभी बंधु बांधवों को ऐसे ही नेक काम उत्तराखंड में होते रहें। तो दोस्तों ये है उत्तराखंड का डंगोली से लगभग 1.5 से 2 किलोमीटर कोट ब्राह्मणी का मंदिर, जिसके आंगन में आपने देखा कि ये मित्र लोग बहुत बढ़िया तरह से सफाई कर रहे हैं। अब हम धीरे धीरे मंदिर के प्रांगण की तरफ को जा रहे हैं। कोट ब्राह्मणी का मंदिर, सीढ़ियों से चढ़ते चढ़ते हम ऊपर मंदिर की तरफ जा रहे हैं। काफ़ी ऊंचाई पे है स्थान। दूर आप कुछ बता सकते हैं वो कौन कौन से इलाके हैं? ये डंगोली से ये अपना क्या बोलते हैं तो पिंगलू साइड पड़ता है। पिंगलू साइड ये बता रहे हैं। और दूर वो देखिए मकान जो बने हैं, पर्वतीय लोग इस तरह से आज भी प्राकृतिक सुंदरताओं के बीच अपना जीवन निर्वाह कर रहे हैं। बहुत ऊंचाई में रहते हैं, काफ़ी ठंडा प्रदेश है ये। आइए अपने बहुमूल्य जीवन में एक बार ऐसे पवित्र स्थलों में कुछ वक्त बिताने के लिए, क्योंकि जीवन बार बार नहीं मिलता है। पूजा पाठ का कार्यक्रम चल रहा है। मैं इस समय कोट ब्राह्मणी माता के पास में से रिपोर्टिंग कर रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया, बागेश्वर ज़िले से डंगोली के 1.5 से 2 किलोमीटर ऊंचाई चढ़ने के बाद ये स्थान हमारे करीब आता है। गुरुवर हमारे सामने भक्तजनों को प्रसाद दे रहे हैं। ये सामने माता का दर्शन कर सकते हैं। एक बेहतरीन तरीके से अपनी संस्कृति को लोगों के सम्मुख अतीत से आज तक जो पहुंचाने का काम किया है, इन सबको सलाम करते हैं। कि आने वाले समय में आप सभी हमारी संस्कृति, हमारे उत्तराखंड से इसी तरह जुड़ने की कोशिश करेंगे। बहुत माँ का श्रृंगार के लिए जा रहे हैं। यहाँ पे कुछ प्रसाद वितरित हो रहा है। तो उससे धीरे धीरे हम
मंदिर प्रांगण से आगे की तरफ जा रहे हैं। माँ का श्रृंगार करते हुए माँ को यहाँ पे भी सुशोभित किया गया है। ये हैं असली कलाकार इस प्रदेश के, जो यहाँ के वाद्य यंत्रों के द्वारा अपनी प्राचीन संस्कृति को आज भी जिंदा रखे हुए हैं। देश विदेश के असंख्य मित्रों के करीब भेज रहे हैं। आपको हमारा सलाम। मैं प्रदेश के प्रशासन से, आला अधिकारियों से, सम्मानित व्यक्तियों से गुजारिश करता हूँ कि ये धरोहर को जिंदा रखें। सदियों से जिस धरोहर को हमारे पूर्वजों ने यहाँ तक पहुँचाया, क्या बोलते हैं इनका, आप एक बार बंद करके मुझे बताएंगे। आपका शुभ नाम क्या है? जी, प्रताप राम जी। पहले आपको हमारा सलाम है। हमारे लाखों मित्रों की तरफ से आपको नमस्कार स्वीकार कीजिएगा। अब बताइए, आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं? यहाँ पूजा होती है, हम नगारा बजाते हैं। दमा बजाते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? नगारा। ये नगाड़ा। दमा क्या हुआ? छोटा। दोस्तों, बड़ा वाला नगाड़ा और छोटे वाला दमा वाद्य यंत्र हैं। अच्छा, इससे आप बजाते हैं, बजाते रहते हैं। आप उत्तराखंड के प्राचीन धरोहर को आगे की पीढ़ी तक स्थानांतरित कर रहे हैं। पहले तो हमारे बुजुर्ग लोग करते थे जी, हमारे बुजुर्ग लोग, दादाजी, उसके बाद हमारे पिताजी जी, उसके बाद अब हम लोगों को ही करना पड़ता है। मतलब हम 12-13 मवासे हैं, सभी लोग करते हैं। सब महीने की बारी लगती है इसमें। अच्छा, किसी की महीने की 2 महीने, 1 महीना, हाँ, ऐसे जी, ऐसे सारे लोग पूजा करते आते हैं। जी जी, सेवा जी लगे रहते हैं जी। तो आप करते रहते हैं। आपसे मैं एक सवाल कहता हूँ, जवाब दीजिएगा। आपके पुरखों ने किया, आपने किया, आपके बच्चे में कितना इसमें इसका उन पे इंटरेस्ट नहीं है ना? नहीं है ना? सही कहें तो आप बच्चे लोग जो है बाहर चले गए। जी हाँ, घर में आएंगे तो करेंगे। आप मेरे को बता रहे हैं कि अब तक हम कर रहे हैं लेकिन हमारे बच्चे नहीं कर रहे हैं। मैं आप सभी देश विदेश के असंख्य मित्रों को, उत्तराखंड से जुड़े लोगों को यही बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर इन लोगों को स्थायी तौर पे इनको रोजगारी दिया जाए, इनको सफिशिएंट पर्याप्त मात्रा में इनको पेंशन की सुविधा की जाए, इनको पैसा दिया जाए, तो इनके आने वाली पीढ़ी जो अब उनका धीरे धीरे इंटरेस्ट खत्म होने की सबसे बड़ी वजह है कि यहाँ से कोई धन की प्राप्ति नहीं होती। कितना कमा लेते हैं आप? कुछ नहीं मिल पाता होगा। 2-4 दिन मिलेगा, उसके बाद बंद है। रोज तो नहीं होता होगा। अभी नवरात्रि चल रहे हैं तो स्ट्रगल अभी क्या है कि अभी यहाँ पर भीड़ भाड़ होती है नवरात्रि की वजह से। बाकी टाइम तो फिर अभी कोई बाहर से पर्यटक आते हैं, वही लोग, टूरिस्ट लोग, वही स्थायी तौर पे तो रोजगार नहीं है ना। अगर हमारे प्रशासन, उत्तराखंड का जो प्रशासन है, हमारे आला अधिकारी हैं, इस पर थोड़ी भी ध्यान दें। इन लोगों के लिए खोजबीन करके इन लोगों को खोजा जाए कि हाँ वाकई ये पीढ़ी दर पीढ़ी काम कर रहे हैं, इन्हें पेंशन सुविधा होनी चाहिए। हमारे पास सब कुछ है आज, लेकिन हमें कहीं ना कहीं हमें अब डर भी लगना चाहिए कि हमारी पूर्वजों की दी हुई चीज़ धीरे धीरे खत्म होने की कगार पे है। आप महोदय यहाँ पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इस विरासत को आगे आने वाली पीढ़ी को दे रहे हैं। भले ही वो करें ना करें, वो आपका हाथ में नहीं है, लेकिन आप कोशिश कर रहे हैं। इसकी जिम्मेवारी पूरी प्रशासन के हाथों में है। जैसे कि मैंने कहा कि इनको कुछ पैसा दिया जाए महीने का, तो इसमें इनका इंटरेस्ट आएगा। और जो लोग देश विदेश के असंख्य मित्र आज भी हमारी संस्कृति से जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, और वो एकदम और भी नज़दीक आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार आप हमें बजा के दिखाएं। तो दोस्तों, इस धुन को सुनिए, और इस धुन को सुनते ही प्राचीन उत्तराखंड के उन लोगों पर ध्यान आपका केंद्रित होगा जो आज इस दुनिया में नहीं है। काफ़ी समय पहले जब यहाँ पर राजा राज करते थे, उस ज़माने से, उससे पहले भी ये सब कुछ था। उसमें
धीरे धीरे गति आती गई, लेकिन आज यह समाप्ति की कगार पे है। आज हमारे आने वाले बच्चे इस पर उनका ध्यान नहीं है। उसकी सबसे बड़ी पलायन है, पहाड़ों से पलायन होते होते लोग बाहर को जा रहे हैं। एक दिन ये सब खत्म हो जाए, ऐसे बचाने की कोशिश की जाए।